अस्सलाम वालेकुम गाइज़, हम आ गए एक और नई वीडियो के साथ। गाइज़ आज आप लोगों को मैं बताऊंगा कि आईफोन 11 में लो साउंड प्रॉब्लम को किस तरह सॉल्व किया जाता है। गाइज़ जब भी आप स्क्रीन रिकॉर्ड करते हैं तो इसमें साउंड जो है ना वो बहुत ही लो होता है। जैसी स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाती है ये साउंड बहुत ही लो हो जाता है। तो इसको हल कैसे करना है, इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करना है। तो गाइज़ सबसे पहले आपने सेटिंग में जाना है। यहाँ से गाइज़ अपने नीचे जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है। जनरल पे आ जाना है। यहाँ से नीचे गाइज़ आप लोगों को ऑप्शन दिख रहा होगा शट डाउन का। यहाँ पे जैसे आप लोग क्लिक करोगे, यहाँ पे आप लोगों को ऊपर स्लाइड टू पावर ऑफ दिखाई दे रहा होगा। जैसे आप लोग ये करोगे तो आप लोगों का मोबाइल ऑफ हो जाएगा और जो है ना आप लोगों का वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।